Hi everyone, welcome to Facebook Live Spoken English class. My name is Abhishek Agarwal, an English language trainer, training the people for better life and fluency in English language. Well, I have a channel in the name of Fatafat English with Abhishek sir on YouTube. Of course, for longer videos, you can follow me there. वहाँ आप मुझे subscribe कर सकते हैं और free में English speaking course भी कर सकते हैं. Right, साथ ही साथ you can follow me on Instagram and you can watch short videos. Basically, you know, just for fun, you can improve your English. And for this live class, you can follow us on Facebook page, my Facebook page. In the same name, Fatafat English with Abhishek sir. Alright, so Mohini, you are always the first one to appear in this live class. Well, let more people turn up. Wonderful evening. It's been a wonderful evening. So let's wait for some more people to join. In the meantime, we can have some personal conversation. We can have some, you know, conversation related to us. Well, how was your test? You recently had a test. How was your test? And in this video today, I'm going to share some important structures that you use in your daily life. All right. So more people will be turning up shortly. Punctual hain. Good. People are quite punctual. It was exam and my exam was awesome. All right. Exam was awesome or performance was awesome? Your exam was awesome. Good evening. Very good evening to all the wonderful people sitting over here and watching me live. Right. How was your exam? How was your performance? Basically, exam was wonderful or your performance was wonderful? There is a big question. Both were awesome, sir. Right. Great. Well, I'm feeling a bit better today. आज थोड़ा बढ़िया महसूस कर रहा हूँ बिकॉज यू नो आई हैड ए कंसल्टेशन विद ए वैद्य एंड आयुर्वेदिशियन एंड वेल आई वॉज वेरी सेटिस्फाइड आफ्टर हैविंग ए टॉक विद हिम. चलिए वापस आ जाते हैं. मोर पीपल हैव टर्न्ड अप. जैसे कई बार होता है कि आपने कहीं किसी को इनवाइट किया और कोई नहीं आया. नोबडी टर्न्ड अप. आप ऐसे बोलते हैं नोबडी टर्न्ड अप. ठीक ऐसे ही यहां पर लाइव क्लास में हमने इनवाइट किया और कोई नहीं आया. नोबडी टर्न्ड अप. वेल पीपल आर टर्निंग अप. लोग आ रहे हैं. पीपल आर टर्निंग अप. वेल यू ऑफर यू नो स्कीम इन द मार्केट. आप मार्केट में कोई ऑफर करते हो स्कीम तो उसमें भी ऐसे ही हम बात करते हैं यार. पीपल आर टर्निंग अप. लोग आ रहे हैं. फिर लोग आ रहे हैं. पीपल आर टर्निंग अप. एंड ऑफ कोर्स दिस इज अ फेसबुक लाइव क्लास सो पीपल आर नॉट वेरी डिसिप्लिन्ड. यू नो दे डोंट सेंड अ मैसेज. दे डोंट सेंड अ नोटिफिकेशन दैट आई विल बी लाइव और आई विल नॉट बी लाइव. आई विल बी अटेंडिंग योर क्लास और आई विल नॉट बी अटेंडिंग. बी अ लिटिल मोर रिस्पॉन्सिबल. पीपल आर टर्निंग अप. राइट. पीपल आर टर्निंग अप. Right, great, great. How have you been, guys? आप लोग कैसे हैं? How's your English? चलिए आज इस बारे में ही बात कर लेते हैं. कैसी चल रही है आपकी English? How's your English? Right, how is your English? People are turning up. More people have turned up. Great, great. People are turning up. More people have turned up. So how's your English? कैसी चल रही है आपकी English? Generally हम बात करते ही हैं. My English is getting better day by day. That's wonderful. And guys, I'll wait for 5 seconds here. In the meantime, you can share this video and hit the like button. I'll hold on for 5 seconds. 5 सेकेंड के लिए हम यहां एक छोटा सा ब्रेक लेंगे. इट्स अ कमर्शियल ब्रेक.
I'll hold on for 5 seconds. I'll not teach anything special. So you hit the like button and share this video so that more people get notifications that Abhishek sir is live. It's improving. Great. Great. English is going on so. Practice is going on good. Good. How's your English? How's your English? हम चाहे तो इसमें कह सकते हैं How's your English going on? कैसी चल रही है? Great. Dinesh Kumar ji. Great. Where are you from, Dinesh ji? You are here for the first time. You are here for the first time. So tell me, where are you from? I'm getting improved day by day. It's going awesome. Right. So, how's your English going on? Generally, हम किसी से भी पूछते ही हैं. और भाई, business कैसा चल रहा है? How's your business going on? How's your business going on? अब आप spoken English सीख रहे हो. तो of course लोग आपसे पूछेंगे और भी तुम्हारी अंग्रेजी कैसी चल रही है? How's your spoken English going on? How's your English going on? तो अब इसके 4-5 तरीके हो सकते हैं. It's better. ये एक तरीका हो सकता है. It's better. एक दूसरा तरीका हो सकता है. How's your health going on? Okay, thanks for being so concerned. Thanks for being so concerned. Good. Thank you very much for sharing this. Well, it's better. I'm your ex-student, but nowadays I'm in Aligarh. Great. Great. Take care of yourself. अपना ध्यान रखिएगा. Right. Am I loud and clear, guys? Well, more people are attending, but it is showing me only 5. There is something wrong with the system. Guys, I'm doing some technical things. Yeah. So 13 students are live. Okay. It is showing me only 5. Right. I was also surprised why it is showing me 5 only. Chaliye, let's move on. Aage badhte hain. Am I loud and clear? Right. Okay, you have already answered. Right. So it's getting better. Ye ek tarika badhiya ho sakta hai ki ye achhi hoti ja rahi hai. Ye behtar hoti ja rahi hai. It's getting better. Ab chahe to isme aur bhi jod sakte hain. It's getting better day by day. Aapko kahin bhi kisi cheez mein kehna ho, my health is getting better day by day. My health is getting better day by day. I clearly understand. Audible, sir. Thank you. Thank you. 13 students alive. I can understand. Thanks for telling everything, guys. You're so good. It's better. It's getting better. It's getting better day by day. Right. Of course, transformation takes time. Transformation, बदलाव धीरे धीरे ही होता है और कहीं भी you know, business है. Business के बारे में भी आप ऐसा बोल सकते हैं. It's getting better day by day. My job is getting better day by day. I am getting better day by day. कोई भी चीज जो धीरे धीरे बेहतर होती जा रही है, it's getting better day by day. Right. अब well, कई बार ऐसा भी हम कहना चाहते हैं कि ये पहले से बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, बहुत अंतर आ गया है. इसे इंग्लिश में कहते हैं इट इज फार बेटर देन बिफोर. आप इसे आधा भी कह सकते हैं, इट्स फार बेटर. ग्रेट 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 ग्रेट. इट्स गेटिंग बेटर डे बाय डे. माय हेल्थ इज गेटिंग बेटर डे बाय डे. राइट. इट्स फार बेटर. पहले से बहुत बढ़िया है. ये बहुत बढ़िया मतलब यू नो कैसे बताऊं. माय अकाउंट बैलेंस इज गेटिंग बेटर डे बाय डे. ग्रेट. काफी मजाक करती है ये मैडम. राइट राइट. इट्स फार बेटर. माय कुकिंग इज इंप्रूविंग बेटर
गेटिंग बेटर कहना चाहिए भाई, इंप्रूविंग बेटर नहीं हो सकता, इंप्रूविंग बेटर नहीं हो सकता, इट्स गेटिंग बेटर, या तो ऐसे कहिए भाई, हम अपने सेंटेंस नहीं बना सकते ना लैंग्वेज में, सर अर्लियर आई हैव जॉइंड एट अलीगढ़, देयर आई मिस्ड योर लेक्चर एंड वे ऑफ टीचिंग, ओके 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 राइट, इट्स गेटिंग बेटर डे बाय डे, दिन पर दिन ये बेहतर होती जा रही है, कोई भी चीज है, कुछ भी है, माई लाइफ इज गेटिंग बेटर, माई इंग्लिश इज गेटिंग बेटर, माई हेल्थ इज गेटिंग बेटर, आई एम गेटिंग बेटर, और या फिर बहुत अच्छी है, फार बेटर देन अगो नहीं कह सकते मैम, इट्स फार बेटर देन बिफोर, हम अगो नहीं कह सकते यहां पर, ऐसा नहीं बोलते हम, हिट द लाइक बटन गाइस, हिट द लाइक बटन, एंड इफ यू आर न्यू टू दिस डू शेयर इट, शेयरिंग इज केयरिंग, यदि आप शेयर करते हैं तो आप इसका मतलब केयर करते हैं मेरी, चलिए नहीं भी शेयर करेंगे तो भी कोई बात नहीं, शेयर करेंगे तो मुझे जरा अच्छा लगेगा, आई विल बी एबल टू रीच मोर एंड मोर पीपल, यू नो माई स्पोकन इंग्लिश इज गेटिंग बेटर डे बाई डे मेरी, अब आप मुझसे पूछने लगे सर हाउ इज योर इंग्लिश गोइंग ऑन, आपकी इंग्लिश कैसी चल रही है, इट्स गेटिंग बेटर डे बाई डे, इट्स फार बेटर देन बिफोर, इट्स फार बेटर देन बिफोर, ये बहुत बढ़िया है, नहीं तो एक और तरीका भी है, इट इज मच बेटर देन बिफोर, पहले से बहुत अच्छी है, जैसे फार बेटर है ऐसे ही मच बेटर भी है, इट इज मच बेटर देन बिफोर, मैं आपको ये समझा रहा था कि लैंग्वेज में कभी भी हम अपना कोई सेंटेंस नहीं बनाते, लैंग्वेज इज ऑलवेज एक्वायर्ड, भाषा हमेशा दूसरों से ली जाती है, हम अपना, थैंक यू, ओके आई हैव शेयर्ड ऑलमोस्ट 25 पीपल, दैट्स वंडरफुल, दैट्स वंडरफुल, यू आर ए रियली ग्रेट फैन, यू आर माय टॉप फैन, सर फेसबुक पर वीडियो शेयर करने का ऑप्शन शो नहीं होता है, ढूंढिए मैम, होता तो होगा, लोगों ने शेयर किया है, आप अपने ग्रुप में शेयर कर सकती हैं, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर सकती हैं, कहीं ना कहीं होता होगा, आई डोंट नो, आई डोंट नो, बट द ऑप्शन मस्ट बी अवेलेबल, सम पीपल हैव ऑलरेडी शेयर्ड इट, राइट, तो इट इज मच बेटर देन बिफोर, तो आपके पास चार पांच तरीके हो गए, इट्स बेटर, इट्स बेटर, इट्स गेटिंग बेटर, इट इज फार बेटर, इट इज मच बेटर, पहले से बहुत अच्छी है, अब जैसे भावना से पूछे हम, और कैसा चल रहा है भाई, शादी वादी हुई है, नहीं, नहीं क्या मतलब, पुरानी तो किसी की होती ही नहीं है, राइट, इनकी तो नई शादी हुई है, आई एम गेटिंग केयर अबाउट यू सर डे बाई डे, ग्रेट ग्रेट ग्रेट, राइट, आई हैव शेयर्ड, थैंक यू वेरी मच शेयरर्स, थैंक यू वेरी मच, गेटिंग बेटर, इट्स गेटिंग बेटर, इट्स मच बेटर, इट्स फार बेटर, थैंक यू, इनसे पूछ लेंगे हम, और कैसा चल रहा है भाई, हाउ इज योर मैरिड लाइफ गोइंग ऑन, हाउ इज योर लाइफ गोइंग ऑन, आपका लाइफ कैसा चल रहा है भाई, लाइफ जब वहां आते हो ना, ससुराल में आते हो तो फिर चेंज हो जाता है ना सब कुछ, सर हाउ कैन आई सी योर प्रीवियस वीडियो, प्लीज हेल्प मी, यू कैन सब्सक्राइब टू मी ऑन यूट्यूब चैनल, आप मुझे यहाँ पर रिकॉर्डिंग्स होती हैं फेसबुक पेज पर, फटाफट इंग्लिश विद अभिषेक सर के पेज पर ही सारी वीडियोस को मैं वहीं छोड़ देता हूँ, मैं उन्हें डिलीट नहीं करता हूँ, क्योंकि बच्चे हैं कभी भी देख सकते हैं, कोई भी आदमी कभी भी देखे अपनी फ्रीडम पे, दोबारा रिवाइज करना चाहता है वहां पे फिर से चला जाए, तो एक तो आप यहाँ रिकॉर्डिंग देख सकते हैं, फटाफट इंग्लिश विद अभिषेक सर के नाम से पेज है, उसे फॉलो कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, बताता हूँ मैम, हाउ इज योर लाइफ गोइंग ऑन, अभी बताता हूँ, राइट आप मुझे यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं वहां पर यूट्यूब चैनल फटाफट इंग्लिश विद अभिषेक सर, और आप चाहें तो इंस्टाग्राम पर शॉर्ट वीडियोस के लिए भी, वैसे मेरी शॉर्ट वीडियोस सभी जगह होती हैं, आजकल शॉर्ट सभी जगह हैं, तो मैं सभी जगह पोस्ट कर देता हूँ, जहां पर जो देखना चाहे वो देख लेगा, राइट, हाउ इज योर लाइफ गोइंग ऑन, आई एम एंजॉइंग माई लाइफ, चलो टाइप करो, ये बोलना पड़ता है हमें, आई एम एंजॉइंग माई लाइफ, मैं तो मजे कर रहा हूँ, देख नहीं रहे आप, ये लुक एट माई फेस, आई एम एंजॉइंग माई लाइफ, आई एम एंजॉइंग माई लाइफ,
I'm enjoying my life. Life and job is going better than before, even minting money. All right, great. Wonderful. Sounds good. Minting money. Great. I'm enjoying my life. जीवन में कभी ना कभी किसी ना किसी को मेंटोर बना के रखोगे तो वो आपको मजे कराता ही रहेगा. मेंटोर बना के रखना चाहिए. आई एम एंजॉइंग माई लाइफ, आई एम एंजॉइंग योर कंपनी. धीरे धीरे ऐसे ही बेहतर हो जाओगे ना. सब लोग टॉपर्स नहीं होते. क्यों अपने आप को कंपेयर करना है? हाउ डू यू से इन इंग्लिश? कट रही है. आई एम जस्ट किलिंग द टाइम, आई एम जस्ट किलिंग इट. आप इसे ऐसे भी बोल सकते हैं, आप इसे ऐसे भी बोल सकते हैं. आई एम जस्ट किलिंग द टाइम. आई एम जस्ट किलिंग द टाइम. आई एम जस्ट किलिंग द टाइम. आई एम जस्ट किलिंग इट. बस कट रही है, ऐसा बोलते हैं लोग. डोंट यू से सो. आप मत कहिए ऐसा कि आई एम जस्ट किलिंग द टाइम. यू नो, भगवान सुन रहा होता है, भगवान सुन रहा होता है. और वगैरह यदि उन्होंने सुन लिया कि ये ऐसा बोल रहा है तो फिर वो सच में उसे पूरा कर देगा. तो इसलिए हमेशा कहिए आई एम एंजॉयिंग माय लाइफ, आई एम एंजॉयिंग माय लाइफ. पॉजिटिव रहिए. जितना पॉजिटिव बोलेंगे उतना पॉजिटिव फील हो जाएगा, उतना पॉजिटिव वाइब्रेशंस हैं. पॉजिटिव वाइब्रेशंस होंगी और ये ब्रह्मांड को ये मैसेज जाएगा कि आप एंजॉय कर रहे हो, तो वो आपकी हेल्प करेंगे. आई एम जस्ट किलिंग द टाइम नहीं बोलना है. आई एम जस्ट, कभी नहीं कही आई एम जस्ट किलिंग द टाइम. आई एम एंजॉयिंग माई लाइफ, आई एम एंजॉयिंग माई लाइफ टू द फुलेस्ट. भरपूर मजा ले रहा हूं. आई एम एंजॉयिंग माई टाइम, आई एम एंजॉयिंग माई लाइफ. या एवरी क्रिएशन ऑफ गॉड इज बेटर इन इटसेल्फ. देखिए, भगवान ने सबको एक जैसा नहीं बनाया, सबको एक जैसा नहीं बनाया. एवरी क्रिएचर इज डिफरेंट, एवरी फिंगर प्रिंट इज डिफरेंट, एवरीबडी हैज ए डिफरेंट डेस्टिनी. सबको एक जैसा नहीं बनाया, सॉरी. लेकिन यदि हम चाहें तो इसी में छोटी छोटी खुशियां ढूंढ सकते हैं. आई एम एंजॉइंग द कंपनी ऑफ अभिषेक सर. स्टे ब्लेस्ड. खुश रहो बच्चे. वेल, द टाइमिंग इज, टाइमिंग ऑफ दिस क्लास इज 9 and it goes on up to 9:45. And I would like to tell you that tomorrow I am going out of town, so I will not be able to conduct a class tomorrow, day after tomorrow and Sunday. Which Saturday Sunday hamari class hoti nahi hai, but is bar main Friday ko out of town ja raha hu, so it is not possible to conduct a live class there. That's a business meeting. So बात हो रही थी हमारी, क्या बात हो रही थी? हाँ, कंपटीशन. एक यू नो, मैं आपको एक लाइफ लेसन भी देना चाहता हूँ. कई बार हम होता है दूसरों से कम्पीट करते हैं. ना ना, दूसरों से कम्पीट मत करिए. कंपटीशन हमेशा खुद से होना चाहिए, कंपटीशन हमेशा खुद से होना चाहिए. अब आप कहेंगे सर बात समझ में नहीं आ रही, कॉम्पिटिशन खुद से कैसे होना चाहिए? कॉम्पिटिशन खुद से, yeah, next class will be held on Monday. Have a hell of a lot of fun. Arre wah, ab tak yaad hai tumhe ye? Hell of a lot of fun. Great, yeah, you are a good student. Right. So, I'm enjoying the company of Abhishek sir. Great, keep enjoying. Maja karte raho. Maja karte raho aur dusro ko bhi shamil karo. Unse kaho, apne friends ko bolo ki wo live class mein aa jaye aur free mein seekhna shuru kare thoda. इसमें क्या जाता है भाई? इट कॉस्ट नथिंग, इट कॉस्ट नथिंग. आपका भी क्या जाता है, मेरा भी क्या जाता है, और लोगों का भी क्या जाता है? कुछ पैसे तो लग नहीं रहे इसमें. इट इज ऑफ कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट. सो शेयर दिस वीडियो विद देम एंड आस्क देम टू ज्वाइन योर कंपनी. यू विल एंजॉय इट मोर. वी शुड इंट्रोस्पेक्ट आवर सेल्फ. राइट, बिल्कुल ये बात सही है. लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता था कि कंपटीशन हमेशा खुद से होना चाहिए. मैं हमेशा बच्चों को सिखाता हूं कि आज आप जो हैं, आपको देखना है कि क्या मैं एक साल बाद आज से बेहतर हूंगा. गुड इवनिंग, गुड इवनिंग नेहा सिंह. वेयर आर यू फ्रॉम? यू आर माई स्टूडेंट. वेयर आर यू राइट नाउ? कहाँ हैं आजकल आप?
राइट, अवतार सिंह इज फ्रॉम पंजाब एंड बाकी सारे बच्चों को मैं जानता हूँ, लेकिन मुझे लोकेशन पता करनी होती है ताकि मुझे पता लग जाए कि आप कहाँ रहते हो, कहाँ से बात कर रही है मेरी। राइट, या आई गॉट इट। सो मैं आपको बता रहा था कि कंपटीशन हमेशा अपने आप से होना चाहिए, कि लास्ट टाइम मेरे 60% मार्क्स आए थे, क्या इस बार मैं 65 ला पाऊंगा? 65, 60 आए थे, 65 ला पाऊंगा? क्या मैं कल चार सेंटेंसेस बोल सकता था, तो क्या मैं आज छह सेंटेंसेस बोल सकता हूं? यस, यू शुड हैव अ कॉम्पिटिशन विद योर सेल्फ, नॉट नॉट विद द पीपल अराउंड द वर्ल्ड। आप दुनिया के लोगों से कॉम्पीट नहीं करें, उसमें तो आपकी जीवन जहन्नम हो जाएगा। देर इज ऑलवेज वन बेटर देन द अदर। ओके, यू आर इन छिंदासी, ग्रेट, ज्वाइन दिस क्लास एवरी डे एट 9। यदि आप कर सकती हैं तो ये मंडे से फ्राइडे तक चलती है, 9 बजे। कल नहीं होगी, कल फ्राइडे है लेकिन क्लास नहीं होगी, मंडे को होगी। अभी यू शुड हैव अ कॉम्पिटिशन विथ आर सेल्व्स। आई एम अ स्टूडेंट टू फेल, वी शुड ट्राई टू मेक आर सेल्व बेटर देन यस्टरडे। दैट्स राइट, दैट्स राइट। यू नो इन दिस वर्ल्ड और टीचर्स और द पेरेंट्स और एवरीबडी, इवन यू नो आपको कहता है कि कंपीट करो दूसरे के साथ, ये गलत है। यू शुड हैव अ कॉम्पिटिशन विद योर सेल्फ। मेरी यूट्यूब वीडियो देखिए, यूट्यूब वीडियो देखिए। मैंने पहले दिन, आज से 6 महीने पहले जब वीडियो शूट किया था तो वो उतना अच्छा नहीं था, मुझे लगता है। आपको हो सकता है वो अच्छा लगता हो, लेकिन मुझे उसमें कमियां दिखाई देती हैं। ग्रेट, आई लर्न मैनी थिंग्स फ्रॉम यू, ग्रेट ग्रेट, कीप लर्निंग एंड नाउ यू कैन एंजॉय द कंपनी ऑफ अभिषेक सर एवरी डे इफ यू आर फ्री एट 9। यदि आप 9 बजे फ्री होते हैं तो आप डेली आ सकते हैं। यू गेट टू लर्न सम लाइफ लेसन्स, जो मुझे लगता है मेरे पास है एक्सपीरियंस, वो मुझे बच्चों के साथ या स्टूडेंट्स के साथ शेयर करना चाहिए। डोंट कम्पीट विद अदर्स, यू शुड कम्पीट विद योर सेल्फ। तो मैं जब यूट्यूब के अपने वीडियोज देखता हूं तो मैं देखता हूं कि अब आई एम गेटिंग बेटर, आई एम गेटिंग बेटर डे बाई डे। या वी शुड हैव अ कॉम्पिटिशन विद आर सेल्फ, हमें अपने आप से कंपीट करना चाहिए, दुनिया से नहीं। लेकिन ये जो सारी दुनिया है ये हमें इस कंपटीशन में डाल देती है कि दूसरों को हराओ, रेस में आगे निकल जाओ। लाइफ इज अ रेस, नाउ लाइफ इज नॉट अ रेस, लाइफ इज अ जर्नी। एंजॉय योर जर्नी, मूव ऑन, आगे बढ़िए, बट साथ में मजा भी कीजिए। दिस इज द ओनली क्रिएचर, ये मनुष्य ही अकेला क्रिएचर है जिसे घर चाहिए, बंगला चाहिए, गाड़ी चाहिए, राइट, पैसे भी चाहिए। जानवर अपना जीवन ऐसे ही बिता लेते हैं, उन्हें कोई डॉक्टर नहीं बनना, उन्हें कोई इंजीनियर नहीं बनना, सोशल अपग्रेडेशन नहीं चाहिए उनको। दे नीड लव एंड केयर, दे नीड ओनली लव एंड केयर। सेम हियर, मुझे भी आपसे कोई यहां पे पैसा वैसा नहीं चाहिए, बट आई नीड योर लव, केयर, अफेक्शन। लाइफ इज अ जर्नी, या आई एंजॉय माई जर्नी। अब लाइफ में किसी ना किसी को फॉलो करना चाहिए, मेंटोर होना चाहिए, आपके पास एक ट्रेनर होना चाहिए, एक गाइड होना चाहिए, एक ट्रेनर होना चाहिए, गाइड, एक मेंटोर होना ही चाहिए, जिसको भी आप पसंद करते हैं, जिसको भी आप पसंद करते हैं, बस उसे मन ही मन मान लीजिए मेंटोर है। आई हैव टू लर्न फ्रॉम हिम, आई वॉन्ट टू लर्न फ्रॉम हिम। हरि सिंह वनो सिंह, आसन की चिंता तुम मत करो, जहां बैठोगे वही सिंहासन होगा। अरे देवी जी, आपने तो दिल जीत लिया, आपने तो सिंह बनो, सिंहासन की चिंता तुम मत करो, तुम जहां बैठोगे वही सिंहासन होगा। वाह यार, आई सल्यूट यू, यू आर माई मेंटोर, राइट, दैट्स वंडरफुल मेंटोर। सो हु इज योर मेंटोर? मुझे आप किसी और का नाम भी लिख सकते हैं, आई डोंट माइंड, आप किसी और का नाम भी लिख सकते हैं। हु डू यू वॉन्ट टू फॉलो? किसको फॉलो करते हैं, किसको पसंद करते हैं आप? अभिषेक सर को मारो गोली। हु इज योर मेंटोर? मुझे भी हो सकता है कि आपको कुछ बढ़िया इंसान का नाम समझ में आ जाए तो मैं भी उसे देखना शुरू करूंगा।
Who is your mentor? I like your thoughts. Right? People say so. लोग ऐसा कहते हैं कि हमें सर अभिषेक सर की बातें पसंद आती हैं, और जिनको पसंद आती हैं वो क्लास में रोज आते हैं, जिनको नहीं आती हैं वो निकल जाते हैं. Right? So who is your mentor? Let me have a gulp of water. पानी का एक घूंट पी लूं. I like your thoughts. So follow me on. My mentor is Vivek Bindra, sir. I want to follow you. And there is a coach. His name is Pushkar Raj Thakur. Right? Right. Pushkar Raj Thakur is a good, nice guy. And you know, Vivek Bindra is world famous. Vivek Bindra is world famous. Hai. Pushkar Raj Thakur is a very handsome guy. देखते हैं आपको ऐसा नाम बताते हैं जो मैं नहीं जानता. यू आर द बेस्ट टीचर इन द वर्ल्ड. थैंक यू अभिषेक सर. थैंक यू. थैंक यू. आई कैन बी अ बेस्ट टीचर, मतलब आई कैन बी अ गुड इंग्लिश लैंग्वेज ट्रेनर, बट आई कैन नॉट बी एक्सपर्ट इन एवरीथिंग. मैं हर चीज में एक्सपर्ट नहीं हो सकता. लाइक विवेक बिंद्रा इज अ बिजनेस कोच. ही इज अ बिजनेस कोच एंड ही हैज अ ग्रेट पर्सनैलिटी. He has a great personality, wonderful collection of knowledge, a lot of information. Right. So who is your favorite mentor? आपने कुछ लोगों ने जवाब नहीं दिया, उनको मिल नहीं रहा होगा शायद कोई. You are only my mentor in. यदि हम इस सेंटेंस को, सर यू आर ओनली माय मेंटर इन स्पोकन इंग्लिश लर्निंग, आप कहेंगे यहां पे सेंटेंस को हम थोड़ा ठीक करेंगे. यहां पे हमने क्या कहा, सर यू आर ओनली माय मेंटर इन स्पोकन इंग्लिश. ओनली यू आर कहना चाहिए. ओनली यू आर, यहां हमें वर्ड का प्लेसमेंट. Pushkar Raj, Pushkar sir made a course in the last course of course, the last course of your best life, and this course is mind blowing. And I did this course. Wonderful. Wonderful. Kumar Gaurav. Maine shayad inka naam nahi suna. Elon Musk is a great mentor. He's a great mentor. Mujhe nahi malum yaar Elon Musk ke bare mein. Elon Musk ek businessman hai. Ye to main janta hoon. दुनिया के सबसे अमीर आदमी है, ये भी मैं जानता हूं. बट ही इज ए गुड मेंटोर. आई डोंट नो. आई डोंट नो. आई इम्प्रेस्ड विद यू ऑन द फर्स्ट डे ऑफ योर ऑन योर प्री लाइव क्लास. तो आप कहेंगे आई वॉज इम्प्रेस्ड. आई वॉज इम्प्रेस्ड विद यू ऑन द फर्स्ट डे ऑन प्री लाइव क्लास. आई वॉज इम्प्रेस्ड कहना चाहिए. आई इम्प्रेस का मतलब तो कि मैंने इम्प्रेस किया और मैं इम्प्रेस हो गई. आई वॉज इम्प्रेस्ड. हम मुझे लग रहा था कि सेंटेंस में कुछ गड़बड़ है. अभी ठीक हो गया रवि. ओनली यू आर माई मेंटोर इन लर्निंग स्पोकन इंग्लिश. अभी ठीक हो गया. यू आर ओनली माई मेंटोर से मतलब क्या निकलता था, कि आप केवल मेरे हो, आप केवल मेरे नहीं हो. आप कहना चाहते थे मेरे केवल आप हो. हिंदी में देखिए ना, आप केवल मेरे हो. वो बिग बॉस में एक वो बड़ा ही फेमस वो चला था, एक छोटा मीम बना था, तुम मेरे हो, तुम केवल मेरे हो. बहुत ही फेमस वो चला था. आई वॉज इम्प्रेस विद यू ऑन द फर्स्ट डे ऑफ माई लाइव क्लास. राइट. सो कीप इम्प्रेस्ड. इम्प्रेस रहिए गाइस. एंजॉय इट. आगे बढ़े. अब मैं एक सेंटेंस आपको देने वाला हूं. बहुत मस्ती हो गई, बहुत मस्ती हो गई. वेल, मेरा स्कूटर खराब हो गया है. मेरा स्कूटर खराब हो गया है. सही से मैं नहीं बताऊंगा आपको. माई मेंटोर इज एस डी शर्मा एंड अभिषेक सर. बोथ आर ग्रेट टीचर. या एस डी शर्मा जी इज ऑल्सो वेरी गुड
पर्सन, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं वो, अक्सर उनसे नमस्ते होती रहती है। उनकी बेटी मेरी स्टूडेंट रही थी, शी वॉज ऑल्सो वेरी गुड। नो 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 नो, आई फॉल इन लव विद यू सर सिंस आई मेट यू फर्स्ट टाइम। अरे यहाँ तो प्यार हो रहा है, और वो भी लड़का आदमी आदमी का। राइट, आदमी हूं, आदमी से प्यार करता हूँ। बस यही इजहार मैं दिन रात करता हूँ। राइट, माई स्कूटर इज नॉट वर्किंग। राइट, ओ सर यू नो हिम, आई नो हिम, इवन ही नोज मी टू। मैं उन्हें जानता हूँ, वो भी मुझे जानते हैं। 2003 2004 में उनकी बेटी ने कोर्स किया था, तो ही हैज बीन नोइंग मी। माई स्कूटर इज डैमेज, माई स्कूटर इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर। राइट, सो माई स्कूटर इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, मेरा स्कूटर खराब हो गया है। आप इसे, ये तो बिल्कुल सही है, माई स्कूटर हैज आउट ऑफ ऑर्डर, ये गलत हो गया सोनम जी। ये गलत हो गया, चलिए सही सेंटेंस बता। दिव्या दत्त, हाँ दिव्या दत्त, दिव्या वॉज माई स्टूडेंट, आई कुड नॉट रिमेम्बर द नेम, बट दिव्या वॉज अ वेरी क्यूट गर्ल, बड़ी अच्छी सी छोटी सी लड़की थी उस समय, वो 8th में 9th में पढ़ती थी या 10th में पढ़ती थी, आई डोंट रिमेम्बर एग्जैक्टली, बट दिव्या दत्त वॉज ए गुड स्टूडेंट। लेटर शी वॉज आई थिंक इन वनस्थली और समवेयर, कहीं चली गई थी वो पढ़ने के लिए। सो वेल माई स्कूटर इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, इसको पहले टाइप कीजिए, फिर दूसरा तरीका बताता हूँ इस बात को कैसे कहते हैं। आई हर्ड हर सॉन्ग, ओके गुड, डैमेज नहीं हो सकता, माई स्कूटर इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, मेरा स्कूटर खराब हो गया है। माई स्कूटर हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माई स्कूटर इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माई टेलीविजन हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माई फ्रिज हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर। कोई भी चीज जो मशीन है, कोई भी चीज जो मशीन है, यदि वो खराब हो गई है तो इट इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर। नो नो, माई स्कूटर इज फेल, नहीं हो सकता, अभी मैं ही पढ़ा लूं। देवी जी, ये गलत गलत तरीके से, ये ऐसे नहीं होता। माई स्कूटर इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, अभी दूसरा तरीका भी बताता हूं। किसी को यदि कोई दूसरा सही तरीका आता है तो वो टाइप करे, मेरा स्कूटर खराब हो गया है, मैंने भी यूट्यूब में सिखाया था, मेरा स्कूटर खराब हो गया है, माय चार्जर इज, माय लैपटॉप हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर। पक्का कर लो इसे, दो चार बार टाइप करके पक्का हो जाएगा। कोई भी चीज, अब ऐसा नहीं बोल देंगे कि मेरा दिमाग खराब हो गया, माय माइंड हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, ऐसे नहीं होता। जहां पे मशीन लगी, जहां पे सिस्टम लगा हुआ है, एक कोई चीज वहां पर फेल हो गई है तो उसे हम ऐसे बोलते हैं। माय स्कूटर इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माय फ्रिज इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माय टीवी इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माय मोबाइल फोन हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माय रिंग लाइट हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माय फोन इज नॉट वर्किंग। आप कह सकते हैं इसे, लेकिन ये उतना अच्छा नहीं है। माई स्कूटर हैज गॉन, इज गॉन नहीं हो सकता अवतार सिंह जी, अवतार सिंह जी, ये नहीं हो सकता। माई स्कूटर हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, नो, हैज गॉन कहना पड़ेगा। माई स्कूटर हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माई मोबाइल फोन हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, माई स्कूटर इज नॉट वर्किंग, नो। अभी मैंने यूट्यूब पर सिखाया था, इसका मतलब आपने वीडियो देखा नहीं, और यदि देखा तो सीखा नहीं, प्रैक्टिस नहीं किया। माई फोन हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, चलिए अब मैं बता देता हूं आपको। अवतार सिंह जी, ये इज गॉन नहीं है, हैज गॉन है ये। माय वॉशिंग मशीन इज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर, करेक्ट। चलिए अब दूसरा तरीका सीखते हैं इसको। माय स्कूटर हैज ब्रोकन डाउन, माय स्कूटर हैज, कोई भी चीज जब चलती चलती काम करना बंद कर दे तो उसे बोलते हैं ब्रेक डाउन, ब्रेक डाउन, माय स्कूटर हैज ब्रोकन डाउन। अवतार सिंह जी, अभी भी ठीक नहीं हुआ ये,
माय टीवी हैज गॉन कहना पड़ेगा. माय स्कूटर हैज ब्रोकन डाउन. माय फ्रिज, आई थिंक द फ्रिज हैज ब्रोकन डाउन. माय स्कूटर हैज ब्रोकन डाउन. माय कार ब्रोक डाउन. ब्रोक डाउन भी कह सकते हैं यदि आप पास्ट में कहना चाहते हैं तो. अब यह भी खराब हुआ है तो फिर ब्रेक डाउन को थर्ड फॉर्म से यूज करेंगे. I've not seen that video. My scooter has broken down. Breakdown. उसके breakdown के मैंने बहुत सारे use सिखाए थे. उसमें एक use ये भी है. YouTube पर जाकर देखिए breakdown वाली video. Phrasal verb है ये. Phrasal verb के जो मैंने videos बनाए हैं, उसमें breakdown है. Sorry. So my scooter has broken down. ओके माय इंडक्शन. इंडक्शन, इस इंडक्शन की स्पेलिंग ठीक नहीं है मैम. स्पेलिंग सीख लीजिएगा, बाद में सीख लीजिएगा. मुझे भी नहीं पता क्या होगी स्पेलिंग, लेकिन ये ठीक नहीं है. और हो सकता है ठीक हो, मुझे लग नहीं रही. लेकिन नेटवर्क कनेक्शन इज ब्रोकन डाउन फ्रॉम माय साइड. राइट, कोई भी चीज. माई स्कूटर हैज ब्रोकन डाउन. करेक्ट, माई स्कूटर हैज ब्रोकन डाउन. माई मोबाइल फोन. हाउ कैन आई से दिस सेंटेंस इन पास्ट? माई स्कूटर ब्रोक डाउन. माई फ्रिज. ओके, यू हैव करेक्टेड. करेक्टेड रुचि, आई वॉज राइट. इसका मतलब मेरा गैस सही था कि वो स्पेलिंग सही नहीं है. इंडक्शन, गुड गुड गुड. यू आर गुड स्टूडेंट्स यार. You are all very good. You know, correct yourself. अब हाथ के हाथ अपने आप को करेक्ट कर लेते हो. You are very good guys. बहुत अच्छे हो आप लोग. So my scooter has broken down. My scooter broke down. My cooler broke down. कुछ भी हो सकता है. My TV broke down. I was watching TV and suddenly my TV broke down. तो इसका ये मतलब नहीं है कि TV टूट गया. इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि TV टूट गया. इसका ये मतलब है कि वो खराब हो गया. चलता चलता उसने काम करना बंद कर दिया. द बस ब्रोक डाउन. कुछ भी हो सकता है. बिकॉज यू आर माई मेंटोर. ओके, ये मक्खन लगाने पे लगे रहते हैं आप लोग. राइट, गुड. अच्छा है, अच्छा है. रहना चाहिए, ऐसा ही रहना चाहिए. कीप लर्निंग, कीप एंजॉइंग. नाउ दिस इज द टाइम फॉर Q&A. अब हमारे पास 5-7 मिनट बचे हैं. दैट्स व्हाई वी आर गुड. क्या कहा? माई ए सी हैज ब्रोकन डाउन. करेक्ट, बिल्कुल सही है. पास्ट में कहना पड़ेगा तो माई ए सी ब्रोक डाउन लास्ट ईयर. माई लास्ट नाइट, ए सी ब्रोक डाउन लास्ट नाइट. राइट, नाउ दिस इज द टाइम फॉर Q&A. Q&A, बट यू विल नॉट पुट ऑन एयर्स. या Q&A समझते हैं आप? क्वेश्चन एंड आंसर्स. आपको मैंने कहा था कि कुछ क्वेश्चंस लिख के रखिएगा, तैयार करके रखिएगा. इससे आपका ब्रिलियंस बढ़ता है. आप सोचते हैं तो आपको आइडियाज आते हैं कि मुझे क्या पूछना है, कहां पे मैं गड़बड़ कर रहा हूं. माई वॉच ब्रोक डाउन. करेक्ट करेक्ट, घड़ी खराब होगी. कुछ भी, जहां पे मशीन लगी उसने मेरी दुखती रग पर हाथ रख दिया. हाउ टू से इन इंग्लिश? वेल, देखो इसको वैसे तो बहुत अभी अभी बता रहा हूं, एक एक करके बताऊंगा. यार उसने मेरी दुखती रग पर हाथ रख दिया. यू नो ही डिस्टर्ब्ड माई अचील्स हील्स, या ही हिट अचील्स हील. इसको आप इंटरनेट पर जाकर देखिएगा. ACHILE, अचील्स हील. अचील हील्स, अचील जो था एक व्यक्ति था, एक लड़का था, और उसकी जो हील थी, जो हील पैर में होती है ना, जो लेडीज वगैरह शूज पहनते हैं या जो सैंडल्स पहनते हैं, उसमें हील होती है. तो वो जो अचील नाम का लड़का था, उसकी हील उसके सबसे कमजोर हिस्सों में रहती थी. मतलब उसके शरीर का सबसे कमजोर हिस्सा जो था वो उसकी हील था. और दुखती रख यानी आपके शरीर का सबसे कमजोर. तो इसलिए कहा गया ही हिट अचील्स हील. अचील्स हिल. नो नो यार, अचील की स्पेलिंग सीखनी पड़ेगी आपको. अचील, ACH, हील, HEEL. राइट, ही डिस्टर्ब्ड माय अचील हिल. ही हिट, बल्कि डिस्टर्ब की बजाय ये होना चाहिए ही हिट माय
ही हिट अचील्स हील, माई भी नहीं, क्योंकि आप माई तो हो नहीं सकते भाई, माई अचील भाई, आप अचील तो है नहीं ना, तो ही हिट अचील्स हील। अभी आई टेल यू, लेट मी आंसर एवरीवन। लोग मक्खन लगाते हैं, हाउ डू यू से इन इंग्लिश? राइट, पीपल पीपल फ्लैटर यू, फ्लैटर, बटर नहीं होता, बटर तो देसी है, अंग्रेजों वाला है। अचील की स्पेलिंग ठीक करनी पड़ेगी भाई आपको, स्पेलिंग तो सीखनी ही पड़ेगी। अचील, ACHI, मैं बोल भी तो रहा हूं नाउ, अचील ना, ये गलत हो गया। अब ये अचील वो उस व्यक्ति का नाम है, जैसे पूरा सिया सिकंदर, आप नाम नहीं बदल सकते ना। ही हिट अचील सील, इसको मैं नहीं मान रहा यहां पे, ये ठीक नहीं है। ही हिट अचील सील ऐसे होना चाहिए, माई नहीं आ सकता यहां पे, ही हिट माई अचील सील नहीं हो सकता ना। स्पेलिंग चेक करिए, जाइए इंटरनेट पर, जाइए दूसरी तरफ जाइए और सीखिए उसको, आज बाद में टाइप करिएगा यदि नहीं आ रहा है तो। मुझे भी नहीं लग रहा ये स्पेलिंग ठीक है, ये स्पेलिंग ठीक नहीं है, चेक करिएगा। या अचील हिल, ये कुछ ठीक सा लगता है। पीपल फ्लैटर यू, स्पेलिंग ठीक नहीं है मैडम, FLATTER। अचील के बाद हमें एपोस्ट्रोपियस लगाना पड़ेगा, और इसे चेक करिएगा, पढ़िएगा इसे यूट्यूब पर या कहीं पर, अचील सील क्या होता है, तो आपको पूरी स्टोरी भी मिल जाएगी। पीपल फ्लैटर यू, करेक्ट, ना ना एपोस्ट्रोफी नहीं लगाया मैम आपने। अचील सील, पीपल फ्लैटर यू, लोग आपको मक्खन लगाते हैं, या इट इज करेक्ट ना। सोनम सेनी इज द विनर, सोनम सेनी इज द विनर, सोनम सैनी का ठीक है, बाकी किसी का ठीक नहीं है। अवतार सिंह जी आपका गलत है। अचील्स हिल देखिएगा, सोनम सैनी का कमेंट देखिए, आपको समझ आ जाएगा कैसे लिखेंगे। ही हिट अचील्स हिल, पीपल फ्लैटर यू, राइट करेक्ट। अरे वाह भाई वाह, सोनम सैनी इज द विनर, राइट। देखो जो विनर है वो है ना, उसमें मुझे किस बात का, मुझे कोई परहेज नहीं है इस बात से। अच्छा, अब मोहिनी ने एक सवाल पूछा था, हाउ टू करेक्ट स्पेलिंग्स। देखिए स्पेलिंग्स की ना एक ट्रेनिंग है, इसके लिए आप यूट्यूब पर पहले एक दो वीडियो देखिए, एक दो वीडियो देखिए, और फिर आपको पता चल जाएगा हाउ टू राइट करेक्ट स्पेलिंग्स। तो आपको यह समझना पड़ेगा कि जब हम किसी चीज की साउंड निकालते हैं तो कैसे स्पेलिंग बनाते हैं। यदि ये बेसिक ठीक हो गया आपका तो फिर सारी भाई, यदि ये ठीक नहीं हुआ, सोचिए आपकी स्पेलिंग ठीक नहीं हुई, तो आप कितनी भी बड़ी बन जाए, कितना भी डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, लेकिन इट विल एम्बेरेस यू, आपको शर्मिंदगी होगी जीवन में जहां भी आप जाओगे। यदि आपकी स्पेलिंग ठीक नहीं है तो आप कुछ भी लिखोगे तो वहां आधी से ज्यादा स्पेलिंग गलत होंगी, एंड इट विल बी एम्बेरेसिंग, वो आपके लिए शर्मिंदगी का कारण बनेगा। आप इस बात को अभी से सीरियसली ले लोगे तो सीख जाओगे, और यदि स्पेलिंग्स ठीक नहीं हुई आपकी तो आप जहां भी कहीं लिखोगे कुछ भी, हाउ कैन वी इंप्रूव आवर वोकैब, हाउ कैन वी इंप्रूव। अरे अभय शर्मा जी बहुत जल्दी आ गए आप तो, लास्ट मिनट पर आए हो आप तो बिल्कुल। हाँ आई विल वॉच ऑन यूट्यूब, राइट। मैं तो आपको ये बता रहा हूं कि यदि आपने स्पेलिंग्स नहीं सीखी तो आपको शर्मिंदगी का एहसास होगा जीवन में, कहीं किसी पढ़े लिखे आदमी से आप टकरा गए, किसी ऑफिस में आपकी जॉब लग गई और वहां पर आपने कोई स्पेलिंग लिखनी हुई, और आपके लेटर में या आपके जो भी आपने लिखा है, जो भी रिटेन कंटेंट है, उसमें आधी से ज्यादा स्पेलिंग गलत होंगी, तो आपका सारा इंप्रेशन ही जीरो हो जाएगा, जीरो। एक तो है कि कोई कोई स्पेलिंग गलत हो, लेकिन कुछ लोगों की तो ज्यादातर स्पेलिंग्स गलत होती है, तो फिर ये तो आपका इंप्रेशन जीरो हो जाएगा, जीरो। उस समय पर आपकी पढ़ाई लिखाई सारी जीरो हो जाएगी, आपकी इंग्लिश स्पीकिंग जीरो हो जाएगी, तो इसलिए इसे अभी इंप्रूव कर लीजिए। हाउ कैन वी इंप्रूव वोकैब, राइट। वेल
ना वोकैब तब इम्प्रूव होती है जब आप अपने आसपास की चीजों को गौर करना शुरू करते हैं। घर में जो कुछ भी है, या बाजार में जो कुछ भी है, हर चीज को देखिए और सोचिए कि उसे इंग्लिश में क्या कहेंगे। दिमाग में कोई भी सेंटेंस आए, अपनी जेब में एक छोटी सी डायरी रखिए, और फटाफट से वो सेंटेंस यदि आपको नहीं आता है तो उसे नोट कर लीजिए, उसे सीख लीजिए। यही सबसे बढ़िया तरीका है वो कैब इंप्रूव करने का। या फर्स्ट इंप्रेशन इज ऑलवेज द लास्ट इंप्रेशन। वो कैब डेवलप करने का आपके दिन भर में जो कुछ भी आप बोलना चाह रहे हैं, जरा रुकिए, सोचिए कि इसे इंग्लिश में कैसे कहेंगे, और यदि आता है तो आगे बढ़ जाइए, और नहीं आता है, कोई भी नया सेंटेंस आए उसे फटाफट से नोट कर लीजिए, शाम को लाइव क्लास में मुझसे पूछ लीजिए। ये मुश्किल होगा लेकिन ये थोड़े दिन करना पड़ेगा, बस ये बहुत थोड़े दिन करना पड़ेगा। आप 2 4 महीने 6 महीने करोगे इसको, एंड योर वोकैब, योर स्टाइल, योर इंग्लिश, एवरीथिंग विल इंप्रूव। टाइम इज ओवर। राइट, थैंक्स फॉर गिविंग मी द नोटिफिकेशन, थैंक यू सेंडिंग मी द मैसेज। सो द गाइस, दिस इज द एंड ऑफ दिस लाइव क्लास। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, सी यू ऑन मंडे। नाउ अब मंडे मुलाकात होगी आपसे। बाय, टेक केयर।